metals and non-metals की review करने लगे हैं, right? The actual physical properties as well as the chemical properties. सुन लो, everything is there in the book, just to listen. ठीक है? Metals की physical properties we had discussed. We had discussed that the metals are malleable, ठीक है, lustrous, ठीक है, ductile, ठीक है, good conductor of heat and electricity, ठीक है, solid at room temperature, high melting and the boiling point. अब non-metals की opposite है this इसके, but the exceptions are there. But the different exceptions are there. अगर हम बात करते हैं metals are good conductor of electricity, conductivity की बात करते हैं तो metals are good conductor of heat and electricity. Whereas non-metals are not good. But exception is their carbon. ठीक है, carbon maybe we can say graphite. These are the good conductor of heat and good conductor of electricity. Conduction is possible. ठीक है, फिर हम मेटल्स की बात करते हैं. अगर हम बात करते हैं कि मेटल्स आर सॉलिड एट रूम टेम्परेचर, बट एक्सेप्शन इज देयर मर्करी. मर्करी इज लिक्विड एट रूम टेम्परेचर. ठीक है जी. थर्ड एक्सेप्शन की बात करते हैं कि मेटल्स आर लस्ट्रस, ठीक है, नॉन मेटल्स आर डल इन अपीयरेंस, बट वन नॉन मेटल दैट इज आयोडीन विच इज लस्ट्रस. ठीक है, फिर हम बात करते हैं मेटल्स आर गुड हाई मेल्टिंग इन द बॉइलिंग पॉइंट, एंड उसके बीच में एक्सेप्शन आ जाती है sodium and potassium, these are also having, and the metals like cesium and gallium, they are having a low boiling point because they start melting like they start body temperature when they start. ठीक है, metals are hard in nature, but exception is there. Metals are soft in nature. कौन से हैं? Sodium and potassium. They can cut easily with the knife. These are the exception. Just clear? Exception clear है. Carbon can conduct electricity. Now non-metal है, although it is a non-metal. Mercury is a liquid at room temperature, although it is a metal. ठीक है, iodine is lustrous, although it is a non-metal. Cesium and gallium, ठीक है, these are low melting and boiling point, although these are metals. और कौन सा बोला? Iodine lustrous हो गया. These are the exception. After that है chemical properties of metal, right? जिसमें से सबसे पहले हमारे पास रिएक्टिव होती है रिएक्शन विद ऑक्सीजन. ठीक है जी, रिएक्शन विद, राइट. अब मेटल्स व्हेनेवर दे विल रिएक्ट, जब भी कोई मेटल रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन के साथ, दे विल फॉर्म देयर मेटालिक ऑक्साइड, राइट. दिस पॉइंट इज क्लियर? यस मैम. राइट, एग्जांपल इफ वी विल टेक मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन गिव राइज टू द MgO. How we will check the nature of this oxide? No doubt, you all know that the BMO. But basic metallic oxides are basic in nature. So basis में हम बात कर रहे हैं BMO. That is metallic oxides are basic in nature. और B और D इकट्ठे नहीं आएंगे तो basis जोर, then it must to. Okay? लेकिन magnesium oxide will not show the reaction. जब तक हम इसको पानी में, बिकॉज लिटमस पेपर शो द रिएक्शन विद द मॉइस्ट, ठीक है, ड्राई के साथ दे विल नॉट शो बिकॉज नो आयंस विल बी देयर. क्लियर है? तो दैट मींस इसको हम पानी में डिप करेंगे एशेस को, देन वी विल शेक इट एंड देन वी विल पुट द लिटमस पेपर इन इट एंड देन वी विल सी बेसिस टर्न दैट इट इज टू क्लियर बेसिक. ठीक है, मेटालिक ऑक्साइड्स आर बेसिक इन नेचर. सेकंड प्रॉपर्टी है रिएक्शन विद वाटर. अच्छा, इसमें ना सॉरी विद वाटर से पहले एम्फोटेरिक ऑक्साइड इज वन पॉइंट इज देयर, वो भी मैं यही डिस्कस करने लगी हूँ. एल्यूमिनियम एंड जिंक, ठीक है, दीज टू ऑक्साइड्स आर एम्फोटेरिक इन नेचर. ठीक है, Al एल्यूमिनियम व्हेन इट रिएक्ट विद ऑक्सीजन इट विल फॉर्म Al2O3 इन द सेम वे. तो कौन से दो मेटल है विच विल शो द एम्फोटेरिक इन नेचर? तो व्हाट इज द एम्फोटेरिक? रिएक्ट विद एसिड एज वेल एज बेसिस. ठीक है, तो जब ये रिएक्ट करेंगे ऑक्साइड, व्हेन दे विल रिएक्ट विद द एसिड, दे विल फॉर्म AlCl3 प्लस वाटर Al2O3. व्हेन इट रिएक्ट विद द NaOH दैट इज बेस, इट विल फॉर्म Na AlO2 प्लस. This is called sodium aluminate. ठीक है जी. Then इसी तरह से zinc वाला है, but it will form with HCl. It will form ZnCl2. ठीक है,
and the second one zinc oxide. When it reacts with the sodium hydroxide, it will form Na2ZnO2 sodium zinc. Is that clear? ठीक है, important. ठीक है यार. Second reaction है हमारे पास reaction of metal with water. ठीक है जी. उसके लिए यहाँ ध्यान देना, मैं क्या लिख रही हूँ, reaction with water. प्लीज इसको बहुत ध्यान से समझना. First you all of you know the reactivity series. कौन कौन सी की है, क्या की है, कैलोरी राइट. दिस इज द रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल. ये जो रिएक्टिविटी सीरीज का डेफिनेशन यही कर लेते हैं, द अरेंजमेंट ऑफ द मेटल इन द डिक्रीजिंग ऑर्डर, दैट इज कॉल्ड द रिएक्टिविटी सीरीज और एक्टिविटी सीरीज. ठीक है, और एक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल. ठीक है जी. अब रिएक्शन विद वाटर को समझने के लिए प्लीज ध्यान देना, कैलोरी नहीं कैल्शियम, यहां से लेके यहां तक. ठीक है, एंड देन दिस. ठीक है जी. दीज आर हाईली रिएक्टिव, दीज आर मॉडरेटली रिएक्टिव, दीज आर लीस्ट रिएक्टिव. ठीक है, अब when the water, the metals react with water, okay, if I am taking sodium, but it will form plus hydroxide. Whenever metals react with water, they will form their hydroxide. Jaise whenever metal react with oxygen, they will form their oxide. Whenever metal react with water, they will form their hydroxide. Okay, ye cold water ke sath react kar jata hai. In the same way, potassium also react, but calorie nahi. These are the vigorously react with the cold water to show the reaction highly reactive, है ना? But in case of the calcium, no doubt ये react करता है water के साथ, cold water के साथ, but this reaction is not vigorous. Why? जब calcium के साथ reaction होती है, but I am saying sodium and potassium, these are highly reactive. They react vigorously with water, okay, and starts burning and catch fire when they will come in contact with the water, है ना? But calcium is less reactive as compared to this. It is not vigorous. You, when calcium react with water, है ना? Metals react with water, they will form the hydroxide and hydrogen gas. But in this case of calcium, hydrogen gas is not sufficient. इतनी हाइड्रोजन गैस नहीं निकलती कि वो बर्न करती. गेटिंग माय पॉइंट? सोडियम एंड पोटेशियम दे रिएक्ट विग्रसली विद वाटर टू प्रोड्यूस हाइड्रोजन गैस, दैट्स व्हाई इट कैचेस फायर इजीली. बट विद द कैल्शियम इट मींस द हाइड्रोजन या गैस इज नॉट रिलीज, सफिशिएंट गैस इज नॉट रिलीज टू बर्न. ठीक है, इसलिए जो हाइड्रोजन गैस है व्हेन इट कम्स ऑन द सरफेस इट स्टिक्स टू द कैल्शियम एंड स्टार्ट फ्लोटिंग. कैल्शियम स्टार्ट फ्लोटिंग ऑन द सरफेस. उसका रीजन क्या है, या वो विग्रेसली रिएक्ट क्यों नहीं करती, क्योंकि मैंने ये तीन आपको बोले रिएक्टिव. वो विग्रेसली रिएक्ट व्हाई इट इज नॉट डूइंग, बिकॉज़ द सफिशिएंट हीट इज नॉट रिलीज्ड. ठीक है, एज द हाइड्रोजन गैस इज रिलीजिंग इट स्टिक टू द पार्टिकल, स्टिक टू द कैल्शियम एंड स्टार्ट फ्लोटिंग ऑन द सरफेस. कैल्शियम एंड मैग्नीशियम बोथ कैन float on the surface of the water. Is this clear? समझ आया? अब आगे. Magnesium, है ना? अब ये moderately reactive हो गए. अब magnesium ऐसा metal है, when it react with the water, it will not show the reaction with the cold water. क्योंकि ये moderate है, तो ये किससे react करा? Hot water. Hot water के साथ. अब ध्यान देना, जब when it react with the hot water, it will form magnesium hydroxide. When magnesium react with the steam, then it will form oxide. मेरी बात समझ आई? Metals react with water form hydroxide. ठीक है, metal पानी के साथ है, whether it is cold, whether it is hot or hot, both in both cases they will form the hydroxide.
kept with steam, they will form oxygen, not hydroxide. Getting my point? Getting? You can up aluminium, zinc, iron. You can up. They will not. यहाँ तक हो गया? Yes. Up. I told you the one activity also when we discussed this chapter. याद है करेंगे तीन बार दिस इज व्हाट ग्लास वूल टॉप देन वाटर क्योंकि हम किससे रिएक्शन करते हैं विद स्टीम ठीक है अब ये कोई भी मेटल विच मेटल दिस इज मैग्नीशियम हो सकता है एल्यूमिनियम हो सकता है जिंक हो सकता है आयरन हो सकता है व्हेन वी विल हीट इट पानी जो है इट विल इवेपोरेट गैस विल प्रोड्यूस स्टीम विल प्रोड्यूस स्टीम कम्स इन कांटेक्ट विद दिस एंड प्रोड्यूस द इलेक्ट्रॉन अभी आपने लिखा भी था मैग्नीशियम विद वाटर स्टीम ले रही हूं मैं MgO plus ठीक है अब एल्यूमिनियम प्लस स्टीम AlO3 कैटिंग में पॉइंट जिंक जिंक ऑक्साइड आयरन Fe2O3 प्लस हाइड्रोजन बात समझ आ गई कि नहीं है आ गई और जो लीस्ट रिएक्टिव है दे विल नॉट शो द रिएक्शन विद द कोल्ड और स्टीम Neither with hot nor cold nor with the steam. They will not show the reaction. अब कहीं पे problem आ गया reaction में water में. हाँ आ जाता है but it will not show. Steam के साथ वो high reactions होती है. ठीक है. ओके. चलें. Reaction with water is clear to everyone. बट आउट तो नहीं ये भी एक कंफ्यूजन होती है क्योंकि ये समझ नहीं आता तो आई एम टेलिंग यू दिस थ्री आर द हाईली रिएक्टिव दे रिएक्ट विद द विग्रेसली विद द कोल्ड वाटर ठीक है एंड बर्न्स स्टार्च करते बट कैल्शियम विल नॉट बिकॉज़ इनसफिशिएंट हीट इज रिलीज्ड इट इज नॉट सफिशिएंट इट इज नॉट रिलीजिंग सो इट विल नॉट बर्न इट रिएक्ट ऑन द कंबाइन विद द पार्टिकल्स एंड द प्रोटीन ऑन द सरफेस एल्यूमिनियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम जिंक एंड आयरन These are moderate reactive. ये भी moderate हैं, but इनकी reaction कम हो रही है. These are the moderate reactive. They will react with the steam and they will form their oxide, not hydroxide. Getting my point? And the least one, they will not show the reaction there. Clear? The next step. Next is totally based on this reaction with acid. Ma'am. मैम जो एल्यूमिनियम जिंक ये सारे हॉट वाटर के साथ करती है या अकेले स्टीम के साथ ही करती है स्टीम के साथ वी हैड डिस्कस ना दे विल शो द रिएक्शन विद द कोल्ड वाटर दे विल शो मैग्नीशियम ओनली हम हॉट और स्टीम के साथ करते हैं देन द नीचे वाले जो है एल्यूमिनियम जिंक आयरन रेड दीस विल शो द रिएक्शन विद द स्टीम ठीक है ओके मैम थैंक यू मैम ठीक है दिस इज अगेन मोस्ट प्रोबेबली इट इज बेस्ड ऑन दिस ठीक है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ऑलवेज यू हैड दैट बट द न्यू टेस्ट है ना द न्यू टेस्ट के साथ कोई भी मेटल ले लिया अगर हम सोडियम ले है ना सोडियम रिएक्ट विद HCl इट विल फॉर्म NaCl+ दैट इज द हाइड्रोजन गैस लिबरेटिंग विद द पॉपिंग साउंड हां जी मैंने खुद ही देख लो बच्चा क्या है ना अच्छा अब अगर मैं ले रही हूं एल्युमिनियम ठीक है अब अगर मैं ले रही हूँ कॉपर प्लस HCl बायनो रिएक्शन नहीं बच्चा कॉपर इज लेस रिएक्टिव देन हाइड्रोजन हाउ इट कैन डिस्प्लेस इट
ठीक है, until unless we are taking the concentrated amount दे रहे हैं, then might be the reaction will be possible. But copper will not show the reaction with the telomeres because this is less reactive than the hydrogen. Is that clear? So there will be no reaction. Getting my point? Clear? Fourth reaction भी telomeric acid के बाद भी reaction with salt solution. वो भी यही अगर आपको आ जाए सिल्वर नाइट्रेट प्लस कॉपर समथिंग करके है ना, तो भी हमारा कॉपर नाइट्रेट अगर बनेगा इट इज ऑफ फ्यूजन का, ठीक है, आयरन सल्फेट. यही रिएक्शन अगर इस तरह से हो पर्टिकुलर फॉर्म कैसे, नो रिएक्शन. अगेन सेकंड इज मोर रिएक्टिव देन आयरन, सो देयर इज नो रिएक्शन, ठीक है. दिस इज टोटली बेस्ड ऑन द रिएक्टिविटी. क्लियर है? सॉल्ट सॉल्यूशन वाले वन मोर टॉपिक वाज देयर इन योर बुक दैट इज द एक्वारिजिया. एक्वारिजिया प्लीज समझ लो एक बार, बट इज एक्वारिजिया, दिस इज अ फ्रेशली प्रिपेयर्ड मिक्सचर, ठीक है, फ्रेशली प्रिपेयर्ड है. दिस इज अ फ्रेशली प्रिपेयर्ड मिक्सचर ऑफ कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, ठीक है, इट इज इन द रेशियो ऑफ, ठीक है, इफ इट इज रिटन लाइक दिस, प्लीज मेक श्योर this thing you have to keep in mind, which is hydrate, matlab which one is written, okay, and the concentrated both, if HNO3 uski ratio 1 hai because nitric acid is the strongest as compared to the hydrochloric, teen acid hote hai na, mineral acid, hydrochloric, sulfuric and nitric, okay, nitric acid is the very strongest, okay, uski ratio kam hai, okay, whatever it is written जान के कंफ्यूज, तो यू मस्ट मतलब नो की, बट यू हैव टू बी सी कि वन रेशियो जो है दैट इज नाइट्रिक एसिड एंड थ्री रेशियो इज ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है. एक आपने अभी करा रिएक्शन विद एसिड, व्हेनेवर मेटल रिएक्ट विद एसिड इट विल प्रोड्यूस हाइड्रोजन गैस, है ना, आई टोल्ड यू द एग्जांपल आल्सो. अच्छा पहले ये व्हाट इज द फीचर ऑफ दिस एक्वारिजिया, इट इज यूज्ड टू डिसॉल्व मेटल, it is used to dissolve, yes, the picture hai, that's why the question was there ki when we go to the goldsmith, yes, always we follow or we see the weight of the gold ornaments, it should be reduced, why, because whenever they are doing cleaning for the gold ornaments, so they will do it with the help of the brush and all that, then the gold will be removed because it is used to dissolve metals, is it clear, yes. Okay, एक्वारिजिया ओके. एक हमारा टॉपिक बीच में है कि व्हेन द रिएक्शन विद द एसिड इट ऑलवेज प्रोड्यूस द हाइड्रोजन गैस, उसके भी एक क्वेश्चन आई टोल्ड यू कि बाय चांस बाय एक्सीडेंट द टैंक स्पिल या फेल एंड द लिक्विड फेल ऑन द फ्लोर या ऑन द रोड, है ना, एंड द हिजिंग साउंड और द फिजिंग साउंड इज प्रोड्यूस्ड, सो व्हाट हैपेंड, क्या हुआ, सो दैट मींस द टैंक कंटेन द एसिड, ठीक है, देन एसिड रिएक्ट ऑन द आयरन होल on the road, ठीक है, metal react with acid, what it will produce? Hydrogen. Fizzy or the fizzy, but sound will be produced, ठीक है, and popping sound when burning plastic near to it, it produce popping sound. ठीक है, but acid से ज़्यादा reaction करता है, but with the nitric acid, it will not produce hydrogen gas. Why? Concentrated nitric acid is a strong oxidizing agent. याद है क्या कराया था oxidizing agent? क्यों कहते हैं हम इसको? हमने करा हुआ ना air or rain, that is oxidation reducing agent, reduction and the oxidizing agent क्या होगा इसको बेटा? है ना? अब मैं क्या बोल रही हूँ? Concentrated nitric acid is a strong oxidizing agent. That means addition of, यानी कि जो hydrogen release हुई थी, ठीक है, the hydrogen as soon as when metals react with the acid,
reaction with the nitric acid, hydrogen gas is not liberated because concentrated nitric acid is a strong oxidizing agent. What does it mean? It will absorb hydrogen and convert into the water. Nitric acid, strong oxidizing agent hai. What does it mean? कि वो हाइड्रोजन को एब्सॉर्ब कर लेगा, निकलने नहीं देगा, एंड इट विल कन्वर्ट इट इनटू द अब पता लगा क्यों हम इसको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रही है, रिडक्शन. रिडक्शन मींस एडिशन ऑफ हाइड्रोजन. क्लियर? ठीक है, ओनली. हाँ जी बेटा. अरे रिएक्शन में हाइड्रोजन गैस इज नॉट लिबरेटेड, तो पहला प्रोसेस देखेंगे ना, that is the addition of hydrogen takes place. Acha, but when two elements changing matter which produces hydrogen gas when reacting with the nitric acid, magnesium and manganese, they will show the reaction with the nitric acid to produce hydrogen. Is this clear? Doubt hai? मैम आपने कहा था आप इलेक्ट्रॉन्स वाला आज वो करवाओगे. ओके करा देते हैं. ओके जी, अब इसके बाद हमारे पास है रिएक्शन ऑफ नॉन मेटल्स, तो नॉन मेटल्स को भी ले लो. नॉन मेटल्स में जस्ट कीप वन थिंग इन माइंड, दैट इज द कार्बन. कोई ना कार्बन करता है रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, जलता है, बर्न होता है कोयला, इट विल प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड बर्न, इट फॉर कार्बन बर्न इन ऑक्सीजन, इट फॉर्म्स CO2. हाउ वी विल चेक द नेचर, नेचर चेक करने के लिए वी हैव टू ऐड वाटर. वी विल ऐड द वाटर. लुक हियर, क्या हुआ, वो हम यूज नहीं करते ना, क्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन.
फिर यूजेस है इसके, फिर आयोनिक बॉन्ड फॉर्मेशन, आयोनिक बॉन्ड फॉर्मेशन टाइम है As I told you, the ionic bond, they will not ask you because the MCQs are there. So they will not tell you to make your chloro formation. So they will give you the MCQ. MCQ mein, you can take the question, you can see like 2, 8, 8, 2. And why is, what will be the formula? They can give you the electronic configuration. So X ki kitni valency ho gayi. So first is Y ki. Pata hai na kaise liya maine? लास्ट में टू थी छोड़ देगा, टू फर्स्ट थी, इसको कितने चाहिए, माइनस माइनस वन, तो ये पैर में आ गई एक्स वाई टू. दे कैन आस्क यू बाय द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, दे कैन आस्क यू बाय द एटॉमिक नंबर आल्सो. ये हां 18 नहीं, ठीक है, इस तरह से दे दे बाय. Electronic configuration, they can ask you in the form of the atomic number. Yeah, that is it. Over down. Can be ionic. Ionic bond. ये हमने क्या properties करी थी? Four properties. Solid in state. Sodium chloride example ले लो. Solid in state. Soluble in water. Highly soluble in water. That means high increase. That means conduction of electricity is possible. And the high melting and boiling point because we are not able to break the bond between the sodium and chloride. Any other doubt to anybody?